आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने जियो फोन नेक्स्ट में यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहे हैं और यहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ रही है कि आपके यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग में आपका साउंड यानी कि आपकी वॉइस रिकॉर्ड नहीं होती है, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जब आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग को स्टार्ट कर रहे होते हैं तो अगर आपका यहाँ पर ये इनेबल नहीं है तो पेंसिल पर क्लिक करके इस आइकन पर आप इसे यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं ऊपर की तरफ। जैसे कि यहाँ पर हो सकता है इस टाइप से आपको शो होगा, तो इस पर क्लिक करके रखिए और ऊपर यहाँ पर इस टाइप से आप इसे ला सकते हैं और यहाँ पर उसके बाद आपको ये अपने नोटिफिकेशन पैनल में शो हो जाएगा। स्क्रीन रिकॉर्ड स्टार्ट पर आप क्लिक करते होंगे तो आपको शो होगा इस टाइप से रिकॉर्ड ऑडियो, और यहाँ पर आप इस पर क्लिक करके ओनली माइक्रोफोन या फिर आपके डिवाइस की ऑडियो या फिर डिवाइस ऑडियो एंड माइक्रोफोन यानी कि जो फ़ोन की ऑडियो होगी और आपके माइक से जो आवाज़ आएगी आपकी वॉइस, वो यहाँ पर आपकी रिकॉर्ड होगी, तो इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। या फिर ओनली माइक्रोफोन करेंगे तो इसे कर सकते हैं और उसके बाद चेक करिए आपका ये इस टाइप से इनेबल होना चाहिए। और उसके बाद आप अगर शो टचेस को ऑन करेंगे तो इसे यहाँ से ऑन कर सकते हैं। उसके बाद स्टार्ट पर क्लिक करेंगे और आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पर 3 सेकंड बाद स्टार्ट हो जाएगी और आप पढ़ सकते हैं रिकॉर्डिंग स्क्रीन एंड ऑडियो, यानी कि आपकी ऑडियो भी रिकॉर्ड की जा रही है आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग में। तो अब यहाँ पर आपकी रिकॉर्डिंग में यहाँ पर आपकी वॉइस भी रिकॉर्ड हो जाएगी, आप चेक कर सकते हैं। तो हम इसे ओपन करते हैं तो देख सकते हैं आप ऑडियो हमारी रिकॉर्ड हो चुकी है। तो इस टाइप से आप ये प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।